थोड़ा सा ऐसे करो, अंदर की तरफ ला दिखाओ। आ गया ये ना, ये हिस्सा है प्लेन, ठीक है। ये कट गए, ये कट गए हैं। यहाँ देखो, ये कट गए, बेयरिंग ये रहा, इधर दिखाना। ठीक है। ये कट गए देखो, ये इधर से यहाँ से भी साफ हो ये गया। बेयरिंग हो गया ये ये बेयरिंग बेयरिंग, मेन बेयरिंग। और वो ये कहाँ रहा, गया बेयरिंग? वो दूसरा पकड़ो, इसको रखो, ये पकड़ो, निकालना इसको। ये सब कट गई है ये भी, ये सब। हाँ, ये बेयरिंग है, सब डलेगा ये। चलो ये बेयरिंग है, सामान है सारा, ठीक है। और देखो एक ये बेयरिंग में भी आवाज़ है, घुमा के देखो जरा, सर की सी आवाज़ है, ठीक है। ठीक है, ठीक। चलो कर दो इसे। ये काम है।